Good morning, students. Welcome back to our part 5th of class 7th English, chapter number 9, A Bicycle in Good Repair. I, Shweta Somra, am your English teacher, and today we are going to discuss about the part 5, which is cheerfulness of author's friend. Now we know the author was a very simple boy, and his friend who was treating himself as a mechanic, a very smart one, he was cheerful in this part. Now how he was cheerful, we are going to read in this part. In the last parts, we discussed about two friends who decided to go on a bicycle ride on a fine day. And all of a sudden, when the other friend came, he saw that the cycle was not working properly. क्या वो सच में अच्छे से नहीं चल रही थी? And that person said that the front wheel of the cycle is wobbling, and he distorted the cycle, started taking off the wheel, then he did something with the gearbox, then he just lost all the screws and the ball bearings of the wheel and the gearbox, and then he did something with the chain of the cycle and all sorts of things which he should have not done with the cycle, because the cycle was very perfect. साइकिल में कोई इशू नहीं था, पर फिर भी उस दोस्त ने उसको पूरी साइकिल को खोल के रख दिया. Now they started to attach the cycle again, and were they successful in that or not, and what was the cheerfulness of the author's friend, we are going to read in this part. In the previous part, we read about a nature of the author, which was that he did not hurt anybody's feelings. है ना? उसका एक स्वभाव था कि वो किसी दूसरे का मन नहीं दुखा सकता था, है ना? इसीलिए उसने साइकिल की स्टार्टिंग से उसने जैसे ही साइकिल को खोलना स्टार्ट किया उसके दोस्त ने, उसने उसको रोका नहीं, ना वो रोक पाया. उसको लगा कि इसकी फीलिंग्स हर्ट ना हो जाए. उसने थोड़ी बहुत कोशिश की, बट स्टबर्नली या रिजिडली उसने मना नहीं किया, है ना? एकदम से मना नहीं किया जो उसको करना चाहिए था. And in this part, we are going to read the cheerfulness. Now, what type of cheerfulness we are going to read? Come along, we will start. चलो जल्दी से start करते हैं. As का मतलब होता है बेटा गधा, okay? Donkey. Discovery, किसी चीज़ की खोज. The action or process of discovering or being discovered. ठीक है? किसी भी चीज़ की खोज. See, it's different from invention. Invention क्या होता है? किसी चीज का आविष्कार. ठीक है? डिस्कवरी और इन्वेंशन में ये थोड़ा सा डिफरेंस है कि डिस्कवरी का मतलब होता है उस चीज की खोज जो कि अस्तित्व में पहले से थी, बट इन्वेंशन मीन्स आविष्कार, जो चीज थी ही नहीं और हमने हमारी तरफ से नई बनाई है. ठीक है? जैसे एरोप्लेन्स हैं या इलेक्ट्रिसिटी है, बल्ब्स हैं, रेफ्रिजरेटर्स हैं, एसीज हैं, कैमरा है जिससे आप मुझे देख पा रहे हैं, है ना? ये स्मार्ट बोर्ड्स हैं. दीज आर ऑल इन्वेंशंस. ठीक है? चलो. एट लेंथ वी डिड गेट द थिंग इनटू पोजीशन. नाउ एट लेंथ मीन्स, एट लेंथ का मतलब कुछ समय बाद या कुछ समय पश्चात, और आफ्टर सम टाइम वी डिड द थिंग इनटू पोजीशन. नाउ डू यू रिमेंबर व्हाट वी डिड इन द लास्ट पार्ट, दैट दे बोथ वर स्टार्टिंग टू अटैच द फ्रंट व्हील ऑफ द साइकिल इन द प्लेस, है ना? जो उसका फ्रंट व्हील था उसको वो लगा रहा था. कौन? जो उसका फ्रेंड था मैकेनिक वन, वो उसमें लगाना चाह रहा था. एंड दे बोथ ट्राइड टू पुट दैट इन प्लेस. तो वो कह रहा है कि कुछ समय बाद हम लोग अपने काम में सक्सेसफुल हो गए. वी डिड गेट द थिंग इन टू पोजिशन. वॉट द थिंग वॉज, वो चीज़ क्या थी जिसको उसने अपनी पोजिशन पे या अपने स्थान पे रख दिया? द व्हील, फ्रंट व्हील ऑफ द साइकिल. ठीक है? And the moment it was in position, he burst out laughing. And as soon as they attached the front wheel to the cycle, the mechanic boy started laughing. He burst into laughing. Burst out laughing मतलब जोर से हंसने लगा वो, है ना? अभी इतनी देर तो उनका स्ट्रगल चल रहा था with all the things and the cycle and its parts, और उनका जो ब्रेन था वो बिल्कुल काम नहीं कर रहा था. Now as soon as he put the wheel in its position, he started laughing. अब जो ऑथर है, जो नरेटर है, वो सोच रहा है, is there something wrong with this person?
कुछ गलत कर रहा है कि कर क्या रहा है, कोई जोक नहीं है, हंसने की तो कोई बात ही नहीं है, देन हाउ कम दिस पर्सन इज लाफिंग सो लाउडली. I said, the narrator said, what's the joke? कोई जोक है क्या, इसमें हंसने की क्या बात है, भाई हमने इसका व्हील ही तो फिक्स किया है. He said, well, I am an ass. और जो मैकेनिक पर्सन था उसने क्या कहा, मैं एक गधा हूं. ठीक है, अब ये बात सुनते ही तो ऑथर को बहुत मजा आया, क्योंकि उसको लगा कि ये सबसे परफेक्ट सही सेंटेंस है जो इसने अभी तक बोला है अपने बारे में. ठीक है, बाकी तो ये कहता आ रहा है ना कि मैं एक बहुत स्मार्ट मैकेनिक हूँ, मुझे बहुत कुछ पता है मशीन्स के बारे में, आई नो ईच एंड एवरीथिंग, एंड द पीपल हु डोंट नो अबाउट द पार्ट्स ऑफ द साइकिल दे ऑल टॉक रबिश थिंग्स एंड दे डोंट नो मच अबाउट दैट, है ना, दे आर स्केर्ड अबाउट द पार्ट्स एंड ऑल सॉर्ट्स ऑफ नॉनसेंस. नाउ ही इज सेइंग आई एम एन एस, मैं एक गधा हूँ. तो नरेटर को लगा, ऑथर को लगा कि ये बिल्कुल सही कह रहा है. इट वॉज द फर्स्ट थिंग he had said that made me respect him. Now the author is saying कि ये सबसे पहली बात उसने कही जिसको सुन के मेरे मन में उसके लिए बहुत ही रिस्पेक्ट आया, बहुत ही आदर आया, सम्मान आया. ठीक है, I asked him what had led him to the discovery. और मैंने पूछा कि तुमने ये जो काम किया है, ये जो डिस्कवरी की, ये क्या मतलब, क्या तुम्हारे दिमाग में आया, ऐसा तुमने क्या सोचा, what did you think and why did you think of doing all these things with my cycle? He said, we have forgotten the balls. And then that person said, अरे हम वो बॉल बेयरिंग्स तो भूल ही गए लगानी. Topsy turvy. Topsy turvy means बेटा upside down. ठीक है, topsy turvy means upside down, उल्टा पुल्टा. Cheerful means happy, glad. Noticeably happy and optimistic means with positive thoughts. Optimistic क्या होता है, जो positive thoughts रखता है. Disposition means temperament or state of mind. Disposition का मतलब होता है आपकी मानसिक स्थिति या आपका जो temperament है उस समय कैसा है. Trust. Trust means किसी पर विश्वास या faith, भरोसा you can say. Okay, firm belief in the reliability, truth और एबिलिटी ऑफ समवन और समथिंग. किसी भी चीज़ पर, वस्तु पर, इंसान के ऊपर रिलाय करना या भरोसा करना या उस पर विश्वास करना, दैट इज ट्रस्ट. प्रोविडेंस. प्रोविडेंस क्या होता है बेटा, द प्रोटेक्टिव केयर ऑफ गॉड और ऑफ नेचर एज अ स्पिरिचुअल पावर. ठीक है, प्रोविडेंस का मतलब होता है भगवान का हमारे ऊपर आशीर्वाद. ठीक है, भगवान हमें दिखते तो नहीं हैं, लेकिन हम ये मानते हैं कि देयर इज़ अ सुप्रीम पावर इन दिस वर्ल्ड विच ऑलवेज कीप्स प्रोटेक्टिंग अस फ्रॉम ऑल काइंड्स ऑफ डेंजर्स. मानते हैं ना, हमारे को भगवान देख भी रहे हैं ऐसा हम मानते हैं और हमें हर बुरी चीज़ से बचाते हैं. दैट इज़ प्रोविडेंस. ठीक है, आई लुक्ड फॉर माई हैट. नाउ ही वॉज टॉकिंग अबाउट द बॉल बेयरिंग्स कि हम वो लगानी तो भूल ही गए. तो आपको याद है कि उसने बॉल बेयरिंग्स इकट्ठी करके कहाँ रखी थी. दे both of them they groveled on the ground and they were searching for the ball bearings, right? And they found 16. याद है 16 नंबर की बॉल बेयरिंग्स, उन्होंने 16 बॉल बेयरिंग्स इकट्ठी कर ली थी. एंड दे केप्ट इट इन देयर हैट. हैट में रखी थी ना, उसको उल्टा करके उसके अंदर बॉल बेयरिंग्स रख दी थी. लेकिन उन स्टूपिड्स ने ये नहीं सोचा अगर बहुत तेज़ हवा चलेगी तो वो जो आपकी हैट है वो अपसाइड डाउन हो सकती है, टॉपसी टर्वी हो सकती है और वो बॉल बेयरिंग्स फिर से आपके खो सकते हैं. एंड दे डिड दिस स्टूपिड थिंग एंड नाउ दे रियलाइज दैट दे हैड केप्ट देयर बॉल बेयरिंग्स इन द हैट. I looked for my hat and all of a sudden he recalled कि मैंने वो बॉल बेयरिंग्स और हाँ अपनी हैट में रखी थी. It was lying topsy-turvy in the middle of the path. And now, see, the hat was kept topsy-turvy. जो उसका हैट था उसके अंदर स्क्रू उन्होंने बॉल बेयरिंग्स रखे थे. Now, जैसे ही उसकी नज़र पड़ी हैट पे तो हैट उल्टी पड़ी हुई थी. ठीक है, आसपास में जहाँ पे वो जिस गार्डन में वो काम कर रहे थे पथरीले मैदान में, वहीं पर वो कैप उल्टी पड़ी थी उनकी हैट. He was of a cheerful disposition. Cheerful, you know, happy. Disposition means state of mind.
तो जो बंदा था, जो ऑथर का जो फ्रेंड था, मैकेनिक पर्सन, ही वॉज इन अ वेरी चेयरफुल स्टेट ऑफ माइंड. वो बहुत ही खुश मानसिक स्थिति में मौजूद था उस समय. ही सेड, वेल, वी मस्ट पुट बैक ऑल वी कैन फाइंड एंड ट्रस्ट टू प्रोविडेंस. उसने कहा, चलो हम एक काम करते हैं, वी विल पुट ऑल द बॉल बेयरिंग्स वी कैन फाइंड इन द व्हील अगेन एंड लीव एवरीथिंग एल्स टू गॉड. ठीक है, हम ऐसा करते हैं कि जो बॉल बेयरिंग्स हमें मिल जाएं उतनी तो हम लगा देते हैं व्हील में और बाकी का सब भगवान पे छोड़ देते हैं. देखो, इन द बिगिनिंग ऑफ द चैप्टर ही सेड दैट इफ द बॉल बेयरिंग्स आर नॉट परफेक्टली पुट इन द साइकिल्स व्हील, नाउ ही इज सेइंग कि जो मिले वही लगा लो. और पहले उसने बोला था एक भी अगर मिसप्लेस हो गई तो जो साइकिल है वो अच्छे से नहीं चलेगी. एंड नाउ ही इज सेइंग जितनी मिल जाए उतनी लगा लेते हैं, बाकी सब भगवान पे छोड़ देते हैं. ठीक है. We found 11 and see now they lost 5 of them. 5 खो गई ना. They had found 16. याद है 16 बॉल बेयरिंग्स उनको हैट में उन्होंने रख ली थी. Now they found only 11. 5 नहीं मिली थी अभी भी. They had lost the 5. We fixed 6 on one side and 5 on the other. देन व्हाट डिड दे डू, जो बॉल बेयरिंग का जो छोटा सा व्हील होता है उसमें 5 तो उन्होंने एक साइड लगाई और 6 एक साइड लगाई. ठीक है, ये ऑलरेडी डिसबैलेंस्ड है ना, प्रॉपर नहीं, दोनों तरफ भी इक्वल नहीं पुट किया है. एंड हाफ एन आवर लेटर द व्हील वॉज इन इट्स प्लेस अगेन. उन्होंने व्हील निकाल लिया था, फिर बॉल बेयरिंग्स दोबारा से फिक्स करी, 5 ऑन वन साइड, 6 ऑन द अनदर साइड, एंड दे अगेन फिक्स द व्हील ऑन द साइकिल. इट need hardly be added that we really did wobble now. Now in reality the cycle was wobbling. ठीक है, पहले नहीं कर रही थी. In the initial part of the chapter it was not wobbling. Now it's wobbling. A child might have noticed it. एक बच्चे को भी पता चल जाएगा कि अब ये साइकिल वॉबल कर रही है, अब ये टायर जरूर इसका हिल रहा है. पहले नहीं था. उसने अपना पूरा नॉलेज आज उस साइकिल पे ही लगा दिया था. एंड दे हैड डिस्टॉर्टेड द साइकिल. ही सेड इट वुड डू फॉर द प्रेजेंट. नाउ सी, अभी भी उसका हाई स्पिरिट है, अभी भी वो क्या बोल रहा है मैकेनिक पर्सन. ही सेड कि ये थोड़ी देर ऐसे करेगी साइकिल फिर प्रॉपरली चलेगी. ऐसा होता है क्या? नो. इफ द पार्ट्स ऑफ अ साइकिल और एनी मशीन आर नॉट कंप्लीट इट इज नॉट एबल टू वर्क प्रॉपरली. चाहे वो अब हो चाहे 2 घंटे बाद में, है कि नहीं. अगर किसी मशीन का पार्ट कंप्लीटली फिक्स्ड नहीं है उसमें तो हाउ कम इट विल रन, वो चल ही नहीं पाएगी. लेकिन ये पर्सन कह रहा है अभी थोड़ी देर दिक्कत होगी, बाद में ये चलने लग जाएगी सही से. फैसिनेट्स का मतलब क्या है? अट्रैक्ट्स. ओके, फैसिनेट मी. मेरी फ्रेंड ने जो आज गाउन पहना था अपने बर्थडे पे, इट फैसिनेटेड मी. वो मुझे बहुत अच्छा लगा. इट अट्रैक्टेड मी. ठीक है. Cheery means happy and optimistic. ठीक है, खुश. Confidence, the feeling or belief that one can have faith in or rely on someone or something. Confidence का मतलब होता है विश्वास, आत्मविश्वास हमारा. ठीक है, self confidence. Inexplicable, that can't be explained. Inexplicable का मतलब होता है बेटा something which we cannot explain at all. ठीक है, किसी चीज़ के बारे में हम कुछ भी नहीं बता सकते या कह सकते, उसको बोलते हैं inexplicable. किसी चीज़ के बारे में हमें कुछ भी नहीं मालूम. That is an inexplicable thing for us. Hopefulness means the feeling you have when you have hope. Hopefulness मतलब आपको आशा है. ठीक है, आपकी ऐसी जो फीलिंग है आपके अंदर, वो क्या है? आशा वाली फीलिंग है कि अच्छा ही होगा, मेरा काम आज होगा ही होगा. ठीक है, आप बहुत होपफुल है, आशावान है. I said, watching you do this is of real use to me. And now the author is saying कि तुम्हें ये सब करते देखकर मेरे को तो बहुत अच्छा लगा. I found it very useful when you were doing all these things with my cycle. It is not only your skill that fascinates me, it is your cheery confidence in yourself, your inexplicable hopefulness that does me good. Now he is admiring the friend. ठीक है, admiring means उसको
उसके बारे में वो बहुत अच्छी अच्छी बातें बोल रहा है, बहुत पॉजिटिव बातें बोल रहा है, जो नरेटर है हमारी स्टोरी का। ठीक है, देखो उसकी जो साइकिल है उसकी तो उसने बहुत बुरी हालत कर दी, अच्छी खासी साइकिल को उसने तोड़ मरोड़ के पता नहीं क्या ही कर दिया, बट स्टिल ही इज सेइंग दैट यू आर अ गुड पर्सन एंड आई लाइक योर स्पिरिट। मुझे तुम्हारा स्वभाव बहुत अच्छा लगा, तुम कैसे खुश रह के कितने पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ अपनी स्किल्स अपना काम करते जा रहे हो और बिल्कुल भी आप परेशान नहीं हुए। कोई काम सक्सेसफुल नहीं भी हो पा रहे हो तो दूसरा पकड़ लेते हो, तीसरा पकड़ लेते हो, है ना। चीयरी कॉन्फिडेंस, बहुत खुश रहते हो और तुम्हारा ये एटीट्यूड मुझे अट्रैक्ट करता है, मुझे अच्छा लगता है। ठीक है, योर इनएक्सप्लिकेबल होपफुलनेस, और जो तुम्हारा जो आशावान मन है, तुम्हारी जो होपफुलनेस है, वो तो मैं एक्सप्लेन कर ही नहीं सकता। इट इज दैट अमेजिंग दैट आई कैन नॉट एक्सप्लेन इट इन एनी ऑफ द वर्ड्स। दैट डज मी गुड. And he said, this is a very good feeling for me. Now, this was the cheerful nature of the author's friend. ठीक है, ये उसका cheerful nature था. So, this was the cheerful nature of the author's friend, that even after doing all this mess, creating all this mess with the cycle, a very perfect cycle, he was very happy. इतना कुछ होने के बाद भी, एक अच्छी खासी साइकिल की हालत खराब करने के बाद भी वो बहुत खुश था और बहुत ही चीयरफुल था, पॉजिटिव एटीट्यूड में था और ये कह रहा था ऐसे कर दो, बाकी भगवान पे छोड़ देते हैं। ठीक है, सो दिस वॉज द पार्ट 5th ऑफ दिस चैप्टर इन विच वी केम टू नो अबाउट द चीयरफुल नेचर ऑफ द ऑथर्स फ्रेंड. नाउ वी विल टेक द नेक्स्ट पार्ट ऑफ द स्टोरी which will be in our next session. I hope you enjoyed this session very well. We will meet in our next class with something new. Until then, every one of you, take care, keep smiling, keep studying. Have a great day, beta.